अरे दोस्तों नमस्कार। मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन रोहट्टा जौनपुर। आज हम लोग डायरिया की दवा होम्योपैथिक के बारे में बात कर रहे हैं। डायरिया या टट्टी होने के लिए बार बार पतली टट्टी आए तो चिलिडोनियम क्यू लेना चाहिए। 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में 5 बूंद डाल के पीने से 1-1 घंटे पे बहुत जल्दी फ़ायदा होता है। एलो 200 अगर पेट में ऐंठन है, आँव पड़ रहा है, सफ़ेद आँव, तो एलो 200 लेने से बहुत जल्दी आराम हो जाता है। फिर आधे घंटे के बाद एलस्टोनिया 30 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। और बुखार भी, टट्टी के साथ बुखार भी ठीक हो जाता है। अगर बुखार है तो एक दिन खाना बिल्कुल न खाएं। दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला आज और कल 24 घंटा एक दिन खाना बिल्कुल बंद कर दें। दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला लें। उससे एक ही दिन में टट्टी, बुखार, खांसी, जाड़ा सब में फ़ायदा हो जाता है। अगर टट्टी के साथ उल्टी आ रही है, कालरा का सिम्टम आ रहा है, तो उसमें इपिकार 30, आर्सेनिक 30, आर्सेनिक अल्बा 30 बारी बारी से लेने से उल्टी, टट्टी, बुखार, खांसी, जाड़ा सब में आराम हो जाता है। अगर बार बार उल्टी आ रही है, प्यास लग रहा है, खांसी आ रहा है, तो आर्सेनिक अल्बा के साथ साथ कैम्फर क्यू माने कपूर जो है, एक चुटकी पानी में घोल ले, 1-2 चुटकी, 1 गिलास 2 गिलास 1 लोटा पानी में घोल के चम्मच से जब जब उल्टी हो बार बार 1-1 2-2 चम्मच पानी पी ले। उससे उल्टी, टट्टी, बुखार, जाड़ा, खांसी सब में बहुत जल्दी फ़ायदा होता है। कालरा रोग भी ठीक हो जाता है। अगर पेट में ऐंठन ज़्यादा है और हाथ पैर में ऐंठन हो रहा है, प्यास ज़्यादा लग रही, शरीर नीला पड़ रहा है, वो कालरा के वजह से, उल्टी के वजह से, टट्टी के वजह से, क्यूप्रम मेटालिकम 200 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा होता है। क्यूप्रमेट माने तूतिया, क्यूप्रमेट तूतिया उसमें पानी में घोल के 1-1 चम्मच जब जब उल्टी हो, टट्टी हो, गिरनी लगे, ऐंठन हो हाथ पैर में, तो लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाता है। सिकेली कार 30 में उल्टी, टट्टी, बुखार, जाड़ा, बॉडी एकदम ठंडी रहती तब भी जाड़ा लगता है। पंखे की हवा, कूलर की हवा, एसी की हवा से बहुत जल्दी आराम होता है। उल्टी या टट्टी, प्यास के लिए सिकेली कार 30 लेने से बहुत जल्दी आराम हो जाता है। इसी तरह से कोलोसिन्स 200 अगर पेट में ज़्यादा ऐंठन है, आँव पड़ रहा है, टट्टी हो रही है, बुखार है, तो कोलोसिन 200 लेने से भी पेट में ऐंठन, दर्द, टट्टी में आराम हो जाता है। फेरमफास 6x, काली म्योर 6x लेने से टिकिया, 1-1 टिकिया छोटे बच्चों में और बड़े में 2-2 टिकिया फेरमफास 6x और काली म्योर 6x लेने से बुखार, टट्टी, उल्टी, खांसी, जाड़ा, बुखार में आराम हो जाता है।
आर्सेनिक के साथ रस्टॉक्स 200 लेने से भी बुखार, बदन दर्द, सिर में दर्द, जाड़ा, खांसी सब में फ़ायदा हो जाता है। विरेट्रम अल्बा 30 में कॉलरा का सिम्टम आता है, उल्टी, टट्टी, माथे पे बहुत ठंडा पसीना आता है, बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, तो उसमें विरेट्रम अल्बा 30 लेने से आराम हो जाता है। अगर टट्टी में खून आ रहा है, पेट में ऐंठन है, तो मरकार 30 या 200 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में एक आधे आधे घंटे पर लेने से बहुत जल्दी फ़ायदा होता है। हर बुखार, टट्टी, पेट दर्द, ऐंठन, आँव में 24 घंटा एक दिन खाना बंद कर दें, दूध, चाय, बतासा, पानी उबाला लेते रहें। 24 घंटे में ही 90% रोग ठीक हो जाता है। बाकी तीसरे दिन से खिचड़ी खाए या दाल चावल खाए, इससे धीरे धीरे ताकत बढ़ने लगता है। 1 हफ्ते में पूरा रोग एकदम सही हो जाता है। एलो या मरकार सफ़ेद आँव या लाल आँव के बाद एलो 200 या मरकार 30 या 200 के साथ एलस्टोनिया सी लेने से बहुत जल्दी बुखार, पेट दर्द, ऐंठन में आराम हो जाता है। धन्यवाद दोस्तों।